अच्छा ये एक ख़ातून ने व्हाट्सएप पर सवाल भेजा है कि मेरी बहन की शादी जिस आदमी से हुई है वो नशे का आदि है और अक्सर शराब के नशे में धुत होकर मेरी बहन को अपने दोस्तों के सामने मुख्तसर लिबास में दोपट्टे के बगैर आने और उनके साथ गलत ताल्लुकात बनाने की फरमाइश करता है ऐसा एक अरसे से हो रहा है तो ऐसी सूरत हाल में मेरे बहन के लिए शरीयत का हुक्म क्या है तो आपने अपनी बहन की जो सूरत हाल बयान की है इसमें पहली बात तो ये है कि शराब पीना ख़ुद इंतहाई बुरा फ़ेल और गुनाह का काम है और जब आदमी नशे में होता है शराब पी होती है तो फिर उसे अच्छे बुरे की कोई तमीज़ नहीं रहती और आपकी बहन का खावन शराब भी पीता है बीवी को दावत गुनाह भी देता है तो इस बीवी पर अपने खाविंद के इस हुक्म की बजा आवरी जायज़ नहीं है अव्वल तो बीवी अपने खाविंद को हिकमत और नरमी से ख़ुद समझाए ख़ानदान के बुज़ुर्गों के ज़रिए समझाने की कोशिश करे लेकिन अगर वो शराब नोशी और गुनाह की फरमाइश से फिर भी बाज़ नहीं आता तो इस बीवी को शरीयत ये हक़ देती है कि वो तलाक लेकर या खुला लेकर अपने रस्ते जुदा कर ले ताकि मुस्तकबिल में किसी गुनाह और फितने में पड़ने का अंदेशा ही ना रहे